हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आरजे डिजिटल अलायंस। तो आज हमने गेमिंग पीसी बिल्ड किया है जिसमें हमने प्रोसेसर यूज किया है Ryzen 7 का 5700X, जिसमें 8 कोर 16 थ्रेड्स आते हैं। एक B550 और सिलाइट का मदरबोर्ड है गीगाबाइट की तरफ से। 700 वाट का एंटीस्पोर्ट्स का पावर सप्लाई है। 3070 Ti का गीगाबाइट का ओसी एडिशन है ट्रिपल फैन गेमलियस का। और GL 240 का लिक्विड कूलर है। 8x2 8 डेटा XPG की रैम है। 16 GB 3200 मेगास की है। 1 TB की SSD है। NVMe 8 डेटा XPG की। कीबोर्ड माउस का कॉम्बो है। एंटी स्पोर्ट्स का RGB वाला और एंटी स्पोर्ट्स का कैबिनेट है 690 है।